How are you? Hope you all are very fine. Children, from today, we are going to start chapter number 2 of your civics book. And the title of the chapter, Constitutional Design. In this chapter, what we will read, let's see. We noted in the previous chapter that in a democracy, the rulers are not free to do what they like. There are certain basic rules that the citizens and the government have to follow. All such rules together are called constitution, as the supreme law of the country. The constitution determines the rights of citizens, the powers of the government, and how the government should function. In this chapter, we ask some basic questions about the constitutional design of a democracy. Why do we need a constitution? How are the constitutions drawn up? Who designs them and in what way? तो चिल्ड्रन, पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा कि डेमोक्रेसी अगर होती है किसी भी कंट्री में तो वहाँ पर कोई भी पावर में स्वतंत्र नहीं होता है. दैट मीन्स कि कोई एक व्यक्ति की पावर या एक व्यक्ति की इच्छा वहाँ पर नहीं चल सकती. जहाँ डेमोक्रेसी होती है वहाँ पर सिटीजन्स के भी कुछ राइट होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन होता है, और गवर्नमेंट जो होती है वह सभी के साथ मिलकर के चलती है. इस चैप्टर में हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे कि जो डेमोक्रेसी की डिज़ाइन है वो किस तरह से की जाती है, क्या क्यों ज़रूरत है डेमोक्रेसी की, और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि जो डेमोक्रेसी होती है, जो किसी भी डेमोक्रेटिक स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशन की क्या वैल्यू होती है, और कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो किस तरह से एक्सेप्ट किया जाता है, क्या चेंजिंग कंडीशन होती है, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे. So children, let's see the notes. Chapter 2. What is democracy? Why democracy? So start writing from here. Democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. Myanmar, where the army rules, dictator Pinochet's rule in Chile or President N. Kumar's rule in Ghana was not democratic. They were not chosen by the people. Hereditary kings like the King of Nepal or Saudi Arabia are also not democratic rulers. They rule because they were born into noble families. In a democracy, final decision making power must rest with those elected by the people. In Pakistan, President Musharraf has the power to dismiss national and state assemblies. So, the final power rests with the army and the general himself. We cannot call it a democracy. A democracy must be based on a free and fair election where those currently in power have a fair chance of losing. In China, elections are held for its parliament, but all the candidates are either members of Chinese Communist Party or eight smaller allies of the party. In Mexico, elections have been held every 6 years since 1980, but the same party, PRI, has won the elections. Obviously, there has been rigging the malpractices with freedom denied to opposition. In both the examples, elections are held, but one cannot claim that they are free and fair. And जो डेमोक्रेटी होती है, डेमोक्रेटी में जो गवर्नमेंट होती है या जो रूलर्स होते हैं वो जनता के द्वारा चुने जाते हैं. अब अलग अलग देश में अलग अलग तरह का शासन होता है. जैसे कि म्यांमार में देखा जाए तो म्यांमार में आर्मी रूल्स था, डिक्टेटर जो थे पिनोकेट उनका रूल था, और वहीं प्रेसिडेंट एन कुमार जो थे वो घाना में रूल कर रहे थे, तो वो डेमोक्रेटिक नहीं था. और इसके साथ उन्हें किस जो लोग हैं वो नहीं चुनते थे, उन्हें कौन चुनता था, वो खुद ही राजा बनते थे. और इसी तरह से हेरिडेटरी किंग्स होते थे, जैसे नेपाल और सऊदी अरेबिया में देखा जाए तो वहाँ पर जो राजा होते थे वो पिता राजा है तो उसका पुत्र राजा बन गया, तो ये हेरिडेटरी किंग्स हो गए. इन्हें भी जनता नहीं चुनती, इसलिए ये भी जो है डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कहलाई. नोबल फैमिलीज को ये बिलोंग करते थे, इसलिए इनको राजा बना दिया जाता था.
अब दूसरी कंडीशन है कि डेमोक्रेसी में डिसीजन मेकिंग की जो पावर होती है वो इलेक्टेड पीपल के द्वारा होनी, मतलब जो डिसीजन मेकिंग जो होती है, जो पीपल जिनको इलेक्ट करते हैं, अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाते हैं, रिप्रेजेंटेटिव, वही डिसीजन मेकिंग की पावर उनके पास होती है, और जनता का जो डिसीजन होता है वो फाइनल माना जाता है डेमोक्रेसी में। और पाकिस्तान के मामले में देखा जाए तो उस वक्त प्रेसिडेंट मुशर्रफ जो थे उनकी शासन चल रहा था, और वो सारे ही नेशनल और स्टेट असेंबलीज को डिसमिस कर सकते थे। तो फाइनल पावर किसके पास कहला गई? आर्मी के पास और जनरल हिम खुद के पास, खुद जो जनरल है उसके पास। तो इसे भी हम डेमोक्रेसी नहीं कह सकते हैं। अब डेमोक्रेसी का थर्ड प्रिंसिपल ये कहता है कि डेमोक्रेसी जो है वो फ्री और फेयर इलेक्शन पर डिपेंड करती है। इसका मतलब ये है कि वहाँ पर किसी भी तरह की कोई पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए। अब इसी मैटर में हम चाइना के बारे में देखें तो चाइना में इलेक्शन होते हैं, पार्लियामेंट भी बनती है, लेकिन जो कैंडिडेट हैं, जो मेंबर्स हैं चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के, वो ही हर बार जीतते हैं। मैक्सिको में देखा जाए तो मैक्सिको में हर 6 ईयर्स में 1980 से इलेक्शंस हो रहे हैं, लेकिन सेम पार्टी PRI जो है वही हर बार विन होती है, वही हर बार जीतती। तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो निश्चित रूप से जो अपोजिशन है वहाँ पर वो फ्री नहीं है, मींस जो इसकी पार्टी है वो उसी का पावर चल रहा है और वही जो है पार्शियलिटी करके सत्ता में आ जाती है। दोनों ही एग्जाम्पल में देखा जाए तो जो इलेक्शन है वो तो हो रहे हैं लेकिन फ्री और फेयर नहीं है। तो डेमोक्रेसी के जो रूल्स हैं ये हम पढ़ रहे हैं कि डेमोक्रेसी जो है, फर्स्ट रूल है, डेमोक्रेसी इज अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन विच द रूलर्स आर इलेक्टेड बाय द पीपल। सेकेंड रूल है, इन अ डेमोक्रेसी फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर मस्ट रेस्ट विद दोज इलेक्टेड बाय द पीपल। पहला तो ये है कि जो डेमोक्रेसी होती है उसमें जो गवर्नमेंट होती है वो लोगों के द्वारा जो रिप्रेजेंटेटिव चुने जाते हैं उन वो रूल करते हैं। दूसरा इसमें है कि जो डिसीजन मेकिंग की जो पावर होती है वो जनता के द्वारा जो लोग चुनते हैं उनके पास होती है। और थर्ड इसमें यह है कि जो डेमोक्रेसी होती है वो फ्री और फेयर इलेक्शन पर डिपेंड करती है। फिर फोर्थ रूल है डेमोक्रेसी का, इन अ डेमोक्रेसी पीपल्स विल बी एसेंटेड बाय ईच एडल्ट सिटीजन हैविंग वन वोट एंड ईच वोट हैज़ वन वैल्यू। डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन द फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इक्वेलिटी। अब जो डेमोक्रेसी होती है वह हर सिटीज़न को, हर एडल्ट सिटीज़न को वोट करने का अधिकार देती है, और हर व्यक्ति का जो वोट है वो इक्वल वैल्यू रखता है, चाहे कोई गरीब हो या कोई अमीर हो, चाहे कोई किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, हर व्यक्ति के वोट की इक्वल वैल्यू होती है। यह फंडामेंटल प्रिंसिपल है डेमोक्रेसी का। कंट्रीज़ लाइक सऊदी अरेबिया, एस्टोनिया एंड फिजी इन सेम और अदर वे डेनी वोटिंग राइट्स टू सर्टेन सेक्शंस ऑफ इट्स पॉपुलेशन। अब यहाँ पर देखा जाए तो सऊदी अरेबिया है, एस्टोनिया और फिजी हैं, यहाँ पर जो वोटिंग राइट्स हैं ये कुछ एक खास जो लोग होते हैं, मींस पॉपुलेशन का एक खास हिस्सा है, खास सेक्शन है, उसे ही होता है। तो ये जो है ये डेमोक्रेसी का रूल नहीं है। फिर है, अ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रूल्स विद इन लिमिट्स सेट बाय कॉन्स्टिट्यूशनल एंड सिटीजन्स राइट। अब डेमोक्रेसी जो होती है उसमें जो गवर्नमेंट है वो अपनी मनमर्जी से नहीं चलती, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग जो भी राइट्स होते हैं, जो भी अधिकार होते हैं लोगों के या कर्तव्य होते हैं गवर्नमेंट के, वो सारे साथ में लेकर के कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट चलती है किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में। अ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कैन नॉट डू व्हाट इट लाइक आफ्टर विनिंग द इलेक्शंस, इट हैज़ टू रिस्पेक्ट सर्टेन बेसिक रूल्स एंड इज अकाउंटेबल नॉट ओनली टू द पीपल बट ऑल्सो टू अदर इंडिपेंडेंट ऑफिशियल्स। रॉबर्ट मुगाबे इज प्रेसिडेंट ऑफ जिम्बाब्वे, ही इज रूलिंग देयरफॉर फॉर लास्ट 30 ईयर्स, बट इन मैनी इंसिडेंसेस He has behaved in an undemocratic ways and even above the law. अब देखिए, मैंने जैसे कि बताया कि जो गवर्नमेंट होती है किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, वो इलेक्शन जीतने के बाद अपनी मनमर्जी नहीं चला सकती, उसे अपनी रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग, लोगों के फायदे को देखते हुए डिसीजन लेने होते हैं। जैसे जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट रॉबर्ट मुगाबे थे तो वो लगभग 30 ईयर्स से उनका रूल चल रहा है,
और बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स होते थे जिनमें कि वो अपनी अपनी मनमर्जी चलाते थे, अनडेमोक्रेटिक वे से वो डिसीजन लेते थे, अनडेमोक्रेटिक वे से वो बिहेव करते थे। तो ये सारा जो है, ये जो 5 रूल्स हैं, ये डेमोक्रेटिक कंट्री के रूल्स हैं, ये इम्पॉर्टेंट हैं, और कहाँ कहाँ जो है ये नहीं फॉलो होते हैं ये भी इसमें हमने आपको बताया। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि वाई डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी की ज़रूरत आखिर क्यों होती है। ओके, सो चिल्ड्रन, ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको आप नोट कर लेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम आगे की स्टडी करेंगे।